We'd like to welcome Ankita for this special occasion of unveiling of the song, Bashta Rahe, the main star cast, for whom basically the song is made for. Ankit Mohan is here. A very warm welcome, Ankit. Saya. Along with Ankit, I would request Dr. Shrinal Jadhav ma'am to please join in near the selfie point, please. The producer of this song, the lyricist of this song, Dr. Shrinal Rajat Jadhav. स्वागत करें अंकित का स्टेज पर. अंकित, सीरियल्स हो गई, मूवीज हो गया, अब ये सॉन्ग आ रहा है, दैट योर रोमांटिक नंबर, कैसा लग रहा है, कैसा फील कर रहा है? बड़ा सगड़ा भाई से नहीं, ऑफ कोर्स थैंक यू सो मच शनाल मैम फॉर द अपॉर्चुनिटी एंड इट वाज लवली वर्किंग विद यू. आई गेस यू नो देयर इज नो टैलेंट इन इंडिया. Like amazing talent all over the world, especially when it comes to Bollywood or you know Hindi or Punjabi. The young generation which is coming up. I'm not saying that I'm old, but the young one, you know, the hot blooded team. When you get to work with that period, so you feel more fresh, more young. And I guess this is exactly the vibe of the song. It's fresh. It's young. And it's a treat to watch, and you know I will not take much time. All I can say is that guys, धमाल गाना enjoy करना. तो जैसे हमने अंकित को देखा ना on screen, मतलब एक तो वो patriotic वाला mood होता है, या तो फिर वो एक aggression वाला mood होता है. इस गाने में अंकित का mood कुछ अलग है, वो प्यार जता रहा है. ये shooting in Goa तो Goa का mood है. Absolutely. If we are going to go for the lap lighting. Please, I would request all our dignitaries, Ankit, to please join them. Yes. I request you, sir, to please come forward for the lamp lighting, please. Our very own dignitary, Mr. Sunil Shinde, sir, is along with us. And along with them, I request all our dignitaries, Dr. Shrinal ma'am, Dr. Rajat sir, to please join us ahead for the lighting of lamp. गणपति बाप्पा मंगल मूर्ति. I would request all our dignitaries to please join in on stage. Shri Sunil Shinde sir, Shrinal ma'am, Rajat sir. गाना प्ले करते हैं, गाना प्ले करना.
Then we would like to welcome Mahesh Kirekar sir. सो सबसे पहले जैसे कहते हैं ना कि आप लाइफ में जितना थोड़ा ग्रो करते रहते हैं उतना आप रिवर्स एज जाते रहते हैं, तो आई गेस रिवर्स एज जाने के लिए मेरा पहला स्टेप था, इतना यंग, इतना फ्रेश और इतना यू नो एक हैप्पी सॉन्ग. और जब ओमकार ने मुझे अप्रोच किया था, दो डायरेक्टर जो हैं इस सॉन्ग के हमारे, एंड सो ही नरेटेड मी द होल सॉन्ग कि ऐसा विजुअल रहेगा, ऐसे हम दिखेंगे, ऐसा सब होने वाला है. आई वॉज लाइक कि इट्स लुकिंग रियली नाइस, इट्स मतलब मुझे सुन के बहुत पॉजिटिव फील आ रहा है, लेट्स सी इसको एग्जीक्यूट कैसे करते हैं. बट व्हेन आई सॉ द एनर्जी ऑफ द टीम, आई मीन आई वॉज लाइक कि आई डोंट हैव टू टेक एनी स्ट्रेस, दे आर जस्ट अमेजिंग एट देयर वर्क, यू नो, बी इट कॉस्ट्यूम, बी इट द मेकअप, बी इट द कैमरा वर्क, बी इट द डायरेक्शन, एंड यू नो द वे द कंप्लीट टीम वॉज देयर in involved in each and every second only for the song. I guess wo result abhi aapko yahan pe dikha jab song aaya yahan pe. And song ke na apna ek maza hai, jaise aap agar variety mein abhi dekhenge to aapko bahut zyada rap beats wale ya fir you know bahut zyada thirakne wale ya fir classical ya fir mixed ya fir punjabi ya fir har variety of song hai. So I feel this song has a different vibe, iska music alag hai, iske bol alag hai. और सबसे बड़ी बात जो है कि वो इसमें एक बहुत डायरेक्टली एक मैसेज है जो आई गेस हर जो व्यूअर है वो देखने के बाद उसको समझेगा. एंड आई गेस जस्ट विशेस लक यार, बहुत टाइम बाद कुछ वर्क ओपन हुआ है एंड वी हैव यू नो पुट इन लाइक द बेस्ट टू बेस्ट एफर्ट इन द सॉन्ग. एंड आई एम होपिंग एंड आई एम रिक्वेस्टिंग दैट पीपल शुड लव द सॉन्ग एंड दे विल एंजॉय एंड वो भी हमारी तरह बजते रहें. Thank you. And yeah, I would, yeah, please. Body को देखकर ऐसा लग रहा है कि कोई बड़े celebrity को आप tough competition देने जाने वाले Bollywood के, तो क्या कहना चाहोगे, कौन से celebrity को आप tough दे रहे हो? ऐसा लग रहा है सलमान जॉन सबको tough दे रहे हो. सबसे पहली बात तो वो बहुत ही respect है उन लोगों के लिए, और उन लोगों ने जो trend set किए हैं उसको achieve करना और वहाँ तक पहुँचना ही is itself a win. You know, competing is a word which doesn't exist, and I am just you know portraying myself to the audience. कि मैं अगर it's been 15 years I'm working out, तो मुझे वो कितना पसंद है और वो passion मेरा अगर profession में help कर रहा है तो उससे अच्छी बात नहीं हो सकती. और अच्छा लगता है जब you know एक 15-20 year old generation when tells you and messages you कि you know now we have started working out after seeing your message workout videos and everything. तो अच्छा लगता है, आई मीन ऑफ कोर्स किसको नहीं अच्छा लगता है. गोवा की आदमी से आप एक्सपीरियंस, इट वाज अ वंडरफुल एक्सपीरियंस, ओवरऑल बहुत कलरफुल था, इनफैक्ट द कॉस्ट्यूम वाज वेरी नाइस, एंड लिरिक्स तो आपने सुने ही है जैसे, एंड म्यूजिक की बीट जो थी वो बहुत ही पेपी हैं, बहुत अच्छी हैं, एंड द होल सॉन्ग इज इट्स लाइक अ कंप्लीट मील, यू नो, मतलब ऐसा नहीं है कि आपको उसमें कोई फ्लेवर कम देखने को मिलेगा. यू हैव एवरी सॉन्ग, एवरी फ्लेवर इन द सॉन्ग. Of course, not only for me, for the whole team. Like if you look at the everyone, like all the girls and Shunal ma'am, you know, they were like fantastic in the song. They were looking the best they can look in their life, you know. And everybody put in their extra hard effort because I know I was there. I was observing everyone that how you know we're rushing from one location to another and everybody is cooperating and you know it was like a wonderful team effort, I believe. And I guess team effort always works. So fingers crossed that we'll get the same positive reply from the audience as well. Thanks. So sir, public se milne wale response ke liye aap kitna excited hai? Main bahut zyada excited hu yaar, main apni excitement yahan pe abhi aise pagal song chalu hone the fir dekh. Film also did well. What do you want to say, and people love your Marathi also, you learned Marathi also, what do you want to say that? No, I just have one thing to say, that I guess I am the chosen one, you know. It's been all of my life I've been working hard, never thought that I'll be a part of films ever, and now I'm a part of Marathi fraternity, and I guess yeah, so I guess I'm the chosen one, I feel, and I'm just working hard and it's just coming while. Also received by the Marathi, of course. Marathi they love the Marathi way you speak. I'm a Marathi man sir.
मतलब यहाँ इतने सालों से रहने के बाद और अब ऐसी फिल्में जहाँ पे मेरी लैंग्वेज वो नहीं है बट फिर भी मुझे लोग उस लैंग्वेज के लिए प्यार कर रहे हैं, तो आई गेस ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी भी है और एक बड़ा बहुत बड़ा आशीर्वाद है आई गेस। तो आई गेस मैं चाहूँगा कि लोग ऐसे ही पसंद करते रहें। ऑफकोर्स अब तो धमाके का टाइम है, अब तो ये बस चिंगारी लग चुकी है बजता रहे के नाम से, और अब ये चिंगारी रुकने वाली नहीं है, और चाहे वो किसी भी स्ट्रीम में हो, बिकॉज एक बड़े गैप के बाद सब चीज़ें नॉर्मलाइज हुई हैं और हर कोई काम जो करना चाह रहे इतने टाइम से अब वो उनकी अपॉर्चुनिटीज़ और खुल गई हैं, और इतने टाइम में डिजिटल वर्ल्ड ने जितना ज़्यादा काम लोगों को दिया है, भले ही वो घर पे थे वो वर्क फ्रॉम होम और एवरीथिंग वॉज हैपनिंग यू नो साइमल्टेनियसली, सो आई गेस अभी अपॉर्चुनिटी और एक्सपेंड होंगी और लोगों को अपॉर्चुनिटी मिलेगी, क्रिएटिव लेवल पे बहुत ओपन होगा, सो आई एम जस्ट होपिंग बेस्ट फॉर एवरीवन। दिखता रहे के लिए पूरी मेहनत है, और एक फिल्म मैंने एक आगरी जो लैंग्वेज है मराठी में उसके ऊपर एक की है, उसका टीज़र बाहर आ चुका है जिसका नाम है बाबू, और बहुत ही एक अलग डिफरेंट यूनिक लुक है उसमें मेरा, आई गेस उसके टाइम पे उसकी बात करते हैं, बट दिस इज़ द फिल्म विच इज़ इन द पाइपलाइन। थैंक यू एवरीवन, थैंक यू सो मच, थैंक यू। I'm very very excited and actually thrilled to see my product here today, like, and the product has come out very beautiful, all thanks to Ankit, itna energy dala hai usme ke hame bhi lag raha tha ki iske sath competition mein hum bhi iske jitna hi force mein we will also give all steps and dance, and I remember one thing, hum log practice kar rahe the hamara signature step the one day prior to shoot, and we were all practicing and Ankit ghoom raha hai wahan pe, तो हम गर्ल्स सोचे अरे हम इतना मेहनत करें इसको आता है क्या ये सब कुछ, तो वी टोल्ड अंकित यू डोंट वांट टू प्रैक्टिस, तो ही जस्ट सेड लाइक दिस, एंड नेक्स्ट डे व्हेन एक्चुअल शूट हुआ एंड वी सॉ द फ्लुएंसी एंड द फोर्स एंड अंकित का जो भी स्टाइल था, वी वर लाइक हम इतना प्रैक्टिस करके भी वी आर नॉट सो परफेक्ट, सो ही वॉज दैट गुड इन द वीडियो, एक्चुअली ही वॉज रियली नाइस। बिल्कुल, मैं बस्ता रहो के लिए शुभकामनाएं देता हूँ। असं है कि आपण असं म्हणतो की जेवल्यानंतर ताकत येते, मला वाटते हे गाणं पाहिल्यानंतर प्रत्येकाला ताकत येते, आणि अंकितला पाहिल्यानंतर मला काही असं वाटलं की मी का ना याच्यासारखं असू नये, माझं आता वय खूप आहे, परंतु मी माझ्या लहानपणात थोडा वेळ गेलो आणि असं 2 मिनिटासाठी असं कुठेतरी इमॅजिन केलं की मी असा असतो, तर आपण यंग जनरेशनसाठी फ्युचरसाठी आपण एक लोकांचे एनर्जिक असे हिरो आहात, आणि जसं मगाशी एकाने विचारलं की हिंदीतल्या एका सुपरस्टारला आपण टफ आहात का, 100% आपण टफ आहात, मला पहिल्यांदा त्याची आठवण आली, परंतु आपण प्रत्येकजण आपापल्या जागी श्रेष्ठ आहे, फ्युचरमध्ये आपण आमच्या दृष्टीने श्रेष्ठ आहात। उधर जो बजता रहा है वो लोग देखेंगे, लेकिन ये इनकी बजने से हमारा फायदा है, यंग जनरेशन का फायदा है, यंग जनरेशन के लिए एक गाइड है। आई वॉन्ट एक्चुअली ये जो बजता रहे प्रोडक्ट बना, इसमें मैंने गाना लिखा, गाने को सजाया सवारा अमोल घाटे सर ने, जिसका ऑडियो बनाया। आई वॉन्ट माई टीम अमोल घाटे सर हियर एंड माई फेवरेट डायरेक्टर ओमी ओमकार माने, जिन्होंने इसको एक्चुअली इसको इतना ब्यूटीफुल बनाया। हेलो, यस यस,
So it's a team work which has beautifully made this product. It's a team work. Yes. Sir, क्या कर आप सिर्फ आप बताएंगे कि? Yes. Hello. How are you? यस पहले तो मुझे एक दो मिनट सांस लेने दो. तो मैं अपनी गाड़ी छोड़ के मैं मेट्रो पकड़ के आ गया यहाँ पे. मुझे बहुत लेट हो गया था. आई एम सो सॉरी मुझे लेट हो गया. तो बजतर ऑफ कोर्स बट बजतर एक वंडरफुल एक्सपीरियंस रहा. मैम ने एक बहुत ही अच्छा गाना प्लान किया. उन्होंने एक बहुत ही अच्छा गाना लिखा और फिर अमोल जी ने उसे कंपोज किया. फिर मुझे पिच किया. मुझे गाना सुनते ही बहुत अच्छा लगा. एंड फिर गाने एक एक एलिमेंट जैसे गाने में ऐड होते गए. तो जैसे अंकित जी का नाम सामने आया, जैसे मैम ने मैंने हम दोनों ने मिलके पूरे प्रोडक्शन ने मिलके अंकित जी के बारे में पूरे हमारे लुक को कैसे जाएंगे ये सोचा. तो वी वर वेरी हैप्पी. और जैसे जब अंकित ज्वाइन हुए ऑन बोर्ड आ गए फिर तो चार चांद लगा दिए उन्होंने. यस अंकित जी के साथ काम करने का एक्सपीरियंस बहुत अच्छा था. एक तो मराठी और हिंदी दोनों इंडस्ट्री में बहुत अच्छा नाम है उनका. और मैं शुरुआत से चाहता था कि ऐसे ही कलाकार के साथ जुड़ना कि जो बहुत अपना 100% मेरे हिंदी गाने के लिए दे. तो ये मेरा ही दूसरा हिंदी गाना है. पहला गाना मैंने जी म्यूज़िक कंपनी के साथ किया और इस गाने के लिए मैं उतना ही एक्साइटेड था. एंड येस ऑफ कोर्स अंकित के साथ है. अंकित ने हैवान, महाभारत, नागिन जैसे बहुत ही अलग अलग किरदार निभाए. पावन खिन जैसी ब्लॉकबस्टर फिल्म उन्होंने मराठी की हमें इंडस्ट्री के लिए दी है. तो ऐसे ऑफ कोर्स एक्टर के साथ काम करना कौन नहीं चाहता है. तो आई एम तो वेरी एक्साइटेड और मैं चाहूँगा और काम करें. मैम और प्रोड्यूस करो और यस I request Sampradaji to please join us on stage. I request the star cast to please join us on stage. All the star cast of this song, Bajta Rahe, to please join us on stage. I request Sunil Shinde sir to please come forward just to unveil the posters of this song, Bajta Rahe. Everybody is excited for this. Yes, we are. Let's move on to the unveiling of the song. The poster of the song, Bajta Rahe. We have the cast, we have the team members here, we have the star cast of this song, Bajta Rahe. Bajta Rahe, the song. The team members are here on the stage. Shriraj Production presents Bajta Rahe, directed by Omkar Mane. Produced and lyrics by Dr. Shrunal Rajat Jadhav. Music by Amol Ghate. Playback singers for the song Rohit Raut, Priyanka Barve. Music arranged by Sarang Kulkarni. Cinematographer Praveen Palpankar. Editor Jaydeep Raikar. And all the team members are here on the stage. Well, I would request Shrunal ma'am, Rajat sir, to please felicitate Sri Sunil Shinde sir. I request wherever we have been called, I would request Ankit and Shrunal ma'am, Rajat sir, to please felicitate Sunil Shinde sir. A big round of applause for the man of the moment.
अरुण।